हमारे आज के इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। हम लोग आज एक क्वार्टर पैनल रिप्लेस करने जा रहे हैं। इस कार का जो क्वार्टर पैनल है वो बहुत ही मेजर एक्सीडेंट कार है, बहुत ही मेजर डैमेज है। तो ये क्वार्टर पैनल हम लोग रिपेयर नहीं कर सकते, इसके लिए हम लोग इसे रिप्लेस करने जा रहे हैं। तो रिप्लेस करने के वक्त इसे कटिंग वेल्डिंग करना पड़ता है। कटिंग वेल्डिंग कैसे होता है, रिप्लेसमेंट जब हम लोग करते हैं तो किस चीज़ का हमें ध्यान रखना है, ये सब आपको इस वीडियो में देखने के लिए मिलने वाला है। स्टार्ट टू एंड ये वीडियो आपको दिखेगा कि रिप्लेसमेंट कैसे होता है। कोई भी पैनल हम लोग जब नया डालते हैं तो उस पैनल को कैसे कटिंग वेल्डिंग होता है, ये आपको इस वीडियो में दिखने के लिए मिलेगा। क्यों ऐसा?